सर्दी का मौसम शुरू और खांसी जुकाम से परेशान, तो बस ये काढ़ा ट्राई करो, असर गारंटी। इस काढ़े में है कच्ची हल्दी, अदरक, अपराजिता फूल, तीनों मिलाकर बनाते हैं नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर। थोड़ी सी हल्दी और अदरक कूट लो, पानी में डालो, अपराजिता फूल डालो और उबाल लो जब तक आधा ना रह जाए। बस अब इसे निकालो, छान लो और गर्मा गर्म पी लो। गले की खराश, सर्दी, खांसी सब गायब। इस विंटर दवा नहीं, घरेलू काढ़ा अपनाओ।